मेरे साथ में एक जर्मन शेफर्ड बेबी है। आप इसकी क्वालिटी, आप इसकी टाइप देख सकते हैं। इसका नाम शेरा है और ये 3 मंथ्स का बेबी है। इसका 12.2 kg बॉडी वेट है आज। ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। इनसे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बच्चा जो आपके घर पे है। एग्जैक्टली मैं आप ही की बात कर रहा हूँ और आपके उस बच्चे की बात कर रहा हूँ जो आपके घर पे है, जिसे आप खाने को दे रहे हैं लेकिन आपको ये पता नहीं कि कितना देना चाहिए। उसको हेल्थ टॉनिक जो है, डेफिनेटली कैल्शियम की रिक्वायरमेंट है, लेकिन उसको कैल्शियम कितना देना है वो बहुत ज़्यादा मैटर करता है। उसको हेल्थ टॉनिक्स में लिवर कितना है और लिवर की पर्पस क्या है। लिवर का हर डॉग की अलग रिक्वायरमेंट है। अब ये जर्मन शेफर्ड है 3 महीने का, लेकिन 12 kg का है। बहुत बड़ी 3 महीने का जर्मन शेफर्ड मैंने देखा 4-5 kg का होता है, 6 kg का होता है।